क्या आपको भी अक्सर ऐसा लगता है कि पेट में कोई ड्रम बजा रहा हो? बैठे बैठे ऑफिस में, क्लास में या फिर रात को सोते समय पेट में लगातार गड़गड़ाहट, कभी भूख लगने पर तो कभी बिना वजह होने लगती है। पर क्या ये सिर्फ भूख का इशारा है या फिर कोई हेल्थ प्रॉब्लम का संकेत है? आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि आखिर पेट में गड़गड़ाहट क्यों होती है, कब ये सामान्य है और कब नहीं है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं आशुतोष उपाध्याय और आप बोल्ड स्काई देख रहे हैं। पेट में गड़गड़ाहट तब होती है जब हमारी आंतों में खाना, गैस और तरल एक साथ हिलते डुलते हैं। ये एक नेचुरल प्रक्रिया है। अब इसका मुख्य कारण भूख लगना, यानी कि जब हम लंबे समय तक कुछ नहीं खाते तो पेट एसिड और डाइजेस्टिव जूस छोड़ता है जिससे आवाज आती है। वहीं तेज पाचन, कुछ लोगों का मेटाबॉलिज्म तेज होता है जिससे खाने के बाद पेट ज्यादा एक्टिव हो जाता है। गैस बनना, ज़्यादा ऑयली, प्रोसेस्ड या फिर फाइबरलेस फूड खाने से गैस बनती है और वो हिलने से आवाज़ आती है। पानी कम पीना, डाइजेशन के लिए पर्याप्त पानी न पीने पर भी पेट में हलचल बढ़ती रहती है। तनाव और एंजाइटी होना, दिमाग और पेट का सीधा कनेक्शन होता है। टेंशन में पेट ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर अब ऐसे में हमें सतर्क कब रहना चाहिए? अगर गड़गड़ाहट के साथ दर्द, उल्टी, डायरिया या फिर ब्लोटिंग हो रही है तो डॉक्टर से जरूर मिल लें। या पाचन तंत्र की गड़बड़ी या फिर संक्रमण या फिर आंतों की समस्या हो सकती है। तो दोस्तों, पेट में हल्की फुल्की गड़गड़ाहट सामान्य है, लेकिन अगर यह लगातार और परेशानी वाली हो तो नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें। सही खान पान, पानी और समय पर इसका खाना इसका इलाज है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। धन्यवाद।